गाइस, आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी स्मार्ट वॉच में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। अगर जब भी आपको कॉल आती है तो साउंड कभी बहुत ही ज़्यादा आती है और कभी आ ही नहीं रही है, तो साउंड को कैसे मैनेज किया जाए, इसको कम ज़्यादा कैसे करें, आज की वीडियो में ये सब बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल बेरोज़गार इंजीनियर को सब्सक्राइब करें ऐसी नई नई इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोज़ देखने के लिए। शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम जैसे अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं अपने वॉच को, तो यहाँ पे ब्लूटूथ सेटिंग पे क्लिक कर देना। इस पे आने के बाद हमें कुछ सेटिंग है वो करनी पड़ेगी। आप देख सकते हो फ़िलहाल मेरी जो डिवाइस है फायरबोल्ट वो उसके साथ कनेक्टेड है। तो यहाँ पे जैसे मैं इस ब्लूटूथ पे टैप करूँगा तो यहाँ पे हमें मल्टीपल टाइप्स के ऑप्शन दिखेंगे। तो आज की वीडियो में बताऊँगा कैसे साउंड को मैनेज करें। तो जैसे यहाँ इस पर क्लिक करूँगा तो मैं डिस्कनेक्ट कर सकता हूँ। तो अब इसकी सेटिंग पे आ चुका हूँ मैं, जो मैंने ब्लूटूथ पेयर किए हैं। तो इसके साथ यहाँ पे फ़ोन कॉल्स, मीडिया कॉल, कॉन्टैक्ट शेयरिंग, अगर आप इनमें से किसी भी सोर्स की आप ऑडियो ऑफ़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा साउंड की प्रॉब्लम आ रही है कि रिंगिंग बहुत ही ज़्यादा साउंड सुनाई दे रही है तो आप यहाँ से ऑफ़ भी कर सकते हो। और अगर बिल्कुल साउंड नहीं सुनाई दे रही तो इन परमिशन को इनेबल करके रखना है, इनसे आपकी साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो और AAC होता है, AAC, इससे आपकी क्वालिटी बढ़िया आएगी साउंड की, इसको भी इनेबल कर दे रहे हैं। अगर आप इसको अपने उसको जो साउंड है उसको मैनेज करना चाहते हैं तो इन तीन ऑप्शन है, इन तीन ऑप्शन की मदद से उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आप फ़ोन कॉल के वक्त बहुत सारी प्रॉब्लम आती है कि जब फ़ोन कॉल आती है और वॉच में बहुत ज़ोर से रिंग करती है, उसमें साउंड बहुत ज़्यादा आती है, तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। तो ये कुछ 2-3 मेथड हैं जिनसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको एक बार डिवाइस को रीस्टार्ट करें और फिर से कनेक्ट करें, आपकी सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।